नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल लाइफ एक्स पर हारदिक स्वागत है दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सकाइब नहीं किया है तो किर्पय पहले ही से सब्सकाइब करें और हमारे चैनल पर एविलेवल बेल आइकन को एनेबल जूर करें दोस्तो आज हम आपको बताएंगे कि रोज करें इस तेल का इस्तिमाल और लगबग शरीर की सारी बिमारियां हो जाएंगी दूर तो चलिए दोस्तो शुरू करते हैं दोस्तो हम जिस तेल के बारे में बात कर रहे हैं उस तेल का नाम है अरंडी का तेल जिसे बहुत से लोग कैस्टर ओयल के नाम से भी जानते हैं यह थोड़ा गाड़ा और दिखने में पीला होता है अरंडी का तेल सदियों से हमारी बहुत सी बिमारियों के इलाज में काम आ रहा है उप्योग के हिसाब से अरंडी के तेल को बहुत पुरानी औशदी के रूप में भी जाना जाता है इसके बीजों को दबा कर इसका तेल निकाला जाता है अरंडी के प्राकर्ति गुन और अफशिद्य गुनों को देखकर बहुत से लोग इसका प्रयोग करने लगे हैं आज की जानकारी में हम आपको इस तेल से बहुत सी बिमारियां कैसे दूर होती हैं इसके बारे में विस्तार पूर्बग बताएंगे तो आईए जानते हैं इस तेल के फाइदे नमबर एक कैस्टर ओयल शरीर में हेलपर्टी कोशिकाओं के निर्मान में साइक होता है जो शरीर में ट्यूमर को बढ़ने से रोकती है नमबर दो यह तेल जोडों के दर्द मास पेशियों के दर्द और शरीर में सूजन होने पर दवा के रूप में प्रयोग किया जाता है नम्बर तीन, बहुत से लोगों को रूसी की समस्या रहती है उन लोगों केलिए यह तेल बहुत उपयोगी है यह तेल रूसी की समस्या को जड़ से खतम कर देता है नमबर चार्ट, तवचा पर तिल और मसों को हुटाने के लिए अरंडी के तिल में बेकिंग सोडा मिलाकर लगाया जाता है इस से तवचा के तिल और मसे हट जाते हैं नमबर पांच अरंडी का तेल गाव और खरोज को असानी से ठीक कर देता है नमबर च्से अरंडी का तेल तवचा को बुड़ा होने से रोकता है और यह तवचा को हमेशा जवान बनाए रखता है तो दोस्तों ये था हमारा आज का टोपिक जिसमें हमने आपको बताया कैस्टर ओयल के फाइदों के बारे में उमीद करता हूँ आपको ये जानकारी पसंद आए अगर आपको ये वीडियो फाइदमन लगे तो आप इस जानकारी को अपने दोस्तों से जूशे करें इस वीडियो को जाज से जादा शेयर करके जादा लोगों तक इस जानकारी को पहुँचाए लाइक और कमेंट करके अपना फीडबैक भी दें और हमारे चैनल लाइफ एक्स को सब्सक्राइब करना मत पूले कीव शेरिंग और कीव स्पोर्टिंग अस हम जल्दी मिलेंगे आपको एक और नए वीडियो के साथ थैंक्स फो वाचिंग